गुड मॉर्निंग गाइस। कल रात तामिनी से आते आते हम लोग को काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था, तो अंधेरा होने के कारण मैं इतना ज़्यादा शूट नहीं कर पाया, बट जितना सारा फुटेज था वो मैंने आपको दिखा दिया। अभी हम लोग जाने वाले हैं रिवर राफ्टिंग के लिए। अभी बजे है 7:30 और रिवर राफ्टिंग का टाइम है 9 बजे, और वो रिवर राफ्टिंग 9 से लेके 12 3 घंटा रहेगा, 2.5-3 घंटा है। 12 किलोमीटर्स का वो पैच है पूरा। यहाँ से रिवर राफ्टिंग का जो पॉइंट है वो ऑलमोस्ट 22-25 किलोमीटर्स है, तो हम लोग को जाने में 1-आध घंटा लगेगा वहाँ पे। फिर वहाँ जाके मैं आपसे मिलता हूँ। What happened, Tanuj? Nonsense. It's not raining right now. It's very hot. More hot than sunny. ओके, तो हम लोग राफ्टिंग के यहाँ पे आ गए हैं, और पीछे आप देख सकते हो सब लोगों ने अपना ये पार्क किया हुआ है। यहाँ से स्टार्ट होके वो 12 किलोमीटर तक राफ्टिंग रहेगा। यहाँ पे बाइक लेके आओगे तो याद रखना कि एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ से अगर तुम लोग ने लंच लिया हुआ है तो इट इज़ 5 किलोमीटर अवे फ्रॉम द एंड पॉइंट, एंड एंड पॉइंट इज 24 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम हियर। यस, कीप ऑल दोज थिंग्स इन माइंड। तो सबसे बेस्ट है अपनी कार लेके आओ, कार के साथ ड्राइवर हो, सबसे बेस्ट वो है। हाँ, अगर ड्राइवर नहीं रहा तो आपको वही करना पड़ेगा, आपको वहाँ से एंड पॉइंट से लेके। अगर ड्राइवर लेके आते हो तो ही थोड़ा सा बेनिफिट रहेगा, क्योंकि ड्राइवर आपका कार यहाँ से एंड पॉइंट तक लेके जा सकता है। अगर ड्राइवर नहीं रहेगा तो आपको वहाँ से ऑटो करके यहाँ तक आना पड़ेगा। हमने सबसे एक बेस्ट ऑप्शन चुना है जो हमें मिला है। 500 रुपये में दोनों बाइक्स हमें डिलीवर हो जाएंगी वहाँ पे एंड पॉइंट तक। डिलीवर, एंड आफ्टर दैट वी कैन गो एनीवेयर। फर्स्ट वील हैव लंच, we'll give you the next reviews, how the lunch is, Yes. how the ride was, एंड होने के बाद, राफ्टिंग एंड होने के बाद हम लोग एक रिव्यू देंगे कि राफ्टिंग कैसा था। and ये मिलिंद का स्पेशल हो सकता है राफ्टिंग के SG टाइम भी कैम रिव्यू है। मिल जाए आपको। SG कैम है जो हमें लाइव अपडेट्स देगा राफ्टिंग के टाइम। लेट्स होप वी कैप्चर सम गुड फोटोज। यस, तो अभी हम लोग जाते हैं और उसके बाद मिलते हैं। तनुज, इसके पहले कभी वाटर राफ्टिंग किया है? तो दिस इज योर फर्स्ट टाइम। व्हाट अबाउट कॉफलिन? But the river was stagnant. अच्छा, कहाँ पे? Kurg mein. Hi everyone. Hello. So now ready? Yay! So paddle forward, guys. कुछ भी नाम है। Hi, this is my first journey. Let's make it rock. हेलो, मैं रिजवान हूँ। फर्स्ट टाइम एंजॉय कर रहा हूँ ये मोमेंट को। Hi, this is my first rafting journey. So going ahead for this. Name is Swapnil. मस्त वेदर है। Looking forward to the rafting. Hi, this is Vignesh. Welcome to Kundalika rafting. Hello all, this is Milind.
और अगर मैं जिंदा रहा तो ये क्लिप मैं मेरे YouTube चैनल पे डालूँ। See the way. See. Again, forward. Okay, stop. Okay, stop. Then again, forward. Stop. Again, forward. All back. All back, pedal. Okay, stop. Stop. Again, all back, pedal. Again, forward. Okay, stop. Again, forward. Okay, stop. Slowly back pedal. Okay, stop. Again, forward. Yeah. Chalo. Try. Nose close, okay? Okay. Now give. Hey, रुक। अरे भाई ये तेरे बाद मैं जाएगा रिकॉर्डिंग हो रहा है। जा। वो Okay. Now you up. चालू रिकॉर्डिंग करते। अरे आराम से मार ले। काउंट करो। मैं कैसे खेलूं? पिछड़ के लाभ करना है। Stop. Again, forward. Okay, stop. Fast. Okay, stop. Get down. Okay, come back. ठीक हो? लगा क्या? Oh. Stop. बैक साइड also. गिरा ना मत स्वप्निल। तू गिरा तो भी चलेगा। Forward. Okay, guys, ready? Yes. Okay. थोड़ा से पकड़ो यार, नहीं तो हाथ में लग गया ना।
Okay. So 1, 2, 3. Good. Relax, relax, आराम से relax, relax. Okay, relax. Good. Good dive, man. Good dive. No, go you. Woo! Yes. 1, 2. तू जो खिसत है ना 1, 2, 3. सांड की आप कुठे कॅमेरा अरे पाहिजे तो हम लोग का राफ्टिंग वगैरह हो गया है, और राफ्टिंग हो गया उसके बाद हम लोगों ने डर्ट बाइकिंग किया, उसके बाद आर्चरी किया, और उसके बाद हम लोग ने लंच कर लिया। और ये सब पूरा पैकेज इंक्लूडेड था 1100 रुपीज़, इसमें सब था। तो अभी हम लोग रूम पे आ गए हैं, हम लोग फ्रेश भी हो गए हैं, अभी थोड़ा सा
तैयारी करके रैप अप करके हम लोग सीधा निकलेंगे मुंबई के लिए। भाई लोग, अभी आगे का क्या प्लान है? हाँ भैया बोलो, कहाँ हुआ? आगे का क्या प्लान है भाई? कहाँ बताए भैया, जाना था कोलाड, धूप ने बना दिया पोलाड। कहाँ बताए तुम्हें, बहुत दिनों से प्लान किया था लेकिन हम जा ही नहीं पा रहे, यहीं पे रुक गए। कब पहुँचेंगे क्या पता, मंजिल कैसे साथ। भाई मैं इतना बड़ा ये करके लोगों को बोला है हम लोग राइड पे जाने वाले हैं, राइड पे जाने वाले हैं, राइड पे जाने वाले हैं। अरे काहे का राइड, उससे अच्छा इमेजिका का राइड अच्छा दिख रहा है। देखो वहाँ से दूर कितना अच्छा लग रहा है, राइड राइड कर रहे हैं। कुछ नहीं, ये जो उसको बंदा, भी पूछ लो उस बंदे को। वो बंदा अपने राइड में बैठा है, उसका क्या कहना है? हमको तो जाना है कोलाड रिवर राफ्टिंग। कैसा होता है राफ्टिंग वो देखना है। पूरा साउथ इंडियन बोला जाता है। चालू करता हूँ ना साउथ इंडियन, रुक बड़ा आने दे, रुक फॉर्म में आने दे यार, गया हूँ फॉर्म में आने। हमको कोलाड आज तक चक्कू नहीं घुमाया, आज तक प्रॉपर राफ्टिंग नहीं कर रहा है। मेरे को राफ्टिंग करने का बाबा।